जय हिंद, जय भारत। बढ़िया रे बढ़िया बढ़िया बोले बात 3 बार जय हिंद। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। साहब ने आपको बहुत सारी बातें बताई है भाइयों, मैं बहुत सारी बातें नहीं बताऊंगा। मैं सिर्फ एक ही बात बताऊंगा कि जिंदगी में अगर कुछ करना है, जिंदगी में अगर कुछ करना है तो सबसे पहला क्या करना चाहिए? लक्ष्य होना चाहिए। जब तक आप लक्ष्य नहीं बनाएंगे, मैं बात बता रहा हूँ, बच्चों के लिए बता रहा हूँ, हवा में जिंदगी नहीं चलती है। जमीन का बोझ बन करके पास कर लोगे जिंदगी को, लेकिन बिना लक्ष्य का। बच्चे पढ़ाते हो अगर आप, तो ये होना चाहिए बच्चा पढ़ा करके बनाना क्या है। टीचर बनाना है, पुलिस अफसर बनाना है, आर्मी में भेजना है। ये लक्ष्य जब तक नहीं रहेगा तब तक आप बच्चे का अपने आप पढ़ेगा, अपने आप जहां जाना होगा जाएगा और कहीं नहीं पहुंचेगा। तो मैं इन बच्चों के लिए बोल रहा हूं, मैं आया क्यों हूं दोस्तों? क्यों आया हूं बताइए? मुझे आने की जरूरत क्या पड़ी? कोई बता सकता है? मुझे आने की जरूरत क्या पड़ी यहाँ? मैं तो 9 बजे 9:30 बजे ऑफिस में जाता था, दस्तखत मारता था 5-7, 1:30 बजे देखता था टाइम हो गया और 10,000 रुपया हो जाता था। शाम को हाफ पैंट पहन करके, जूता पहन करके भागता था, वॉक करता था दिल्ली में। आने का मकसद कोई बता सकता है? जी सर, मैं बताइए। सर का मकसद एक ही है कि यहाँ पे जितने भी नेता रहे, किसी भी पार्टी के रहे, मैं पार्टी का नाम नहीं लूंगा। सर का एक ही मकसद है कि जितने भी नेता होते हैं, हमारा ही पैसा सरकार को जाता है टैक्स के रूप में, वो पैसा फिर आता है हमारी योजनाओं के लाभ के लिए। अरे दोस्तों, आप लोग भी आ जाओ भाई। लेकिन एक ही चीज होता है, नेता अपनी अयासी के लिए, अपनी ये गाड़ियों से चलने के लिए सारा पैसा देश का बर्बाद कर देते हैं। कोई गरीब जनता के लिए नहीं सोचता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, जो है ये सरकार का पैसा आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं। सरकार यही मकसद है। आने का मकसद मेरा ये है कि आप लोगों को इंसान नहीं समझा जाता, कुछ लोगों द्वारा पशु की तरह ट्रीट किया जाता, जबकि आपके ही पैसे से उनकी गाड़ियां चलती हैं। जब आप लोग युवा लोग समझ जाओगे, गरीब से गरीब घर से 3,000 रुपया जाता है टैक्स, उसको पता ही नहीं है। मैं आप साहब ने बोला कि लिखित रूप से दे रहा हूं कि सांसद का वेतन नहीं लूंगा। क्यों भाई? क्यों? सांसद बनने के लिए नहीं आया कि आप सांसद बना दोगे, मेरे पास गाड़ियां हो जाएंगी, मेरा भौकाल बढ़ जाएगा। नहीं भाई, सांसद से क्या, कैबिनेट मंत्री से ज्यादा सुख सुविधाएं थी, लेकिन जब तक आप किसी के काम नहीं आते हो, ध्यान रखिएगा, हर जगह लिखा हुआ है परोपकार करो, खिदमत करो। खिदमत का क्या वैल्यू होता है? अल्लाह ताला खिदमत के लिए आपको क्या देता है ये आपको पता भी नहीं चलता है। आप करते जाओ उपकार, सेवा करते जाओ, क्या फल मिलेगा आप तो नहीं जानोगे, लेकिन मैं जानता हूं। मैं इसीलिए आया हूं कि मेरी जिंदगी, मेरा अनुभव, मेरी पढ़ाई, मेरा जुनून, जज्बात दूसरों के काम आ सके। क्यों है दूसरों के काम आ सके? मेरे लिए बहुत हो गया। मैंने कविताएं लिखा, बहुत हो गया अपने खातिर, बहुत हो गया अपने खातिर, अब तो सोचो उनका भाई, जिन्हें बढ़ाकर आगे खुद महसूस करोगे अगुवाई। अगर आप किसी का सेवा करते हो, किसी का खिदमत करते हो, किसी का सहायता करते हो, तो आपको ताकत होता कि नहीं होता? मुझे एक भाई पानी पिलाए अभी, और रसगुल्ला ला करके पानी पिलाए हैं, मैं इतना तोड़ करके खाया हूँ। अगर वो मैं पानी नहीं पीता तो उनको बुरा लगता, क्योंकि वो खिदमत कर रहे हैं, और उस खिदमत के बदौलत के बदले में उनको बहुत बड़ा अच्छा लगा, शांति मिली, सेटिस्फेक्शन मिला। अगला मैं इसलिए किस लिए आया हूँ बताता हूँ। देश सेवा का जुनून चढ़ा तो सीमाओं पर चला गया। क्या ये कविता मैं लिखा हूँ, खुद लिखता हूँ। देश सेवा का जुनून चढ़ा तो सीमाओं पर चला गया, लेह लद्दाख कारगिल द्रास और ग्लेशियर में भी डटा रहा। अब तो जज्बा